नमस्कार दोस्तों, आइए आज हम आपको बताते हैं काली खांसी का घरेलू उपचार। नारियल। काली खांसी में नारियल का शुद्ध तेल बच्चों को 4-4 ग्राम हर रोज पिलाने से लाभ होता है। लहसुन। 5 बादाम शाम को पानी में भिगो दें, सुबह उन्हें छीलकर उसमें मिश्री और एक लहसुन की कली को मिलाकर पीस लें और उसे खिलाएं। 2-3 दिन में काली खांसी ठीक हो जाएगी। बच्चे को लहसुन की माला पहनाना व इसके तेल की मालिश करना भी बहुत लाभदायक होता है। लहसुन का ताज़ा रस 10 बूंद, शहद और पानी 4-4 ग्राम एक जैसी मात्रा में मिलाकर पीने से भी लाभ होता है। फिटकरी। चने की दाल के बराबर पिसी हुई फिटकरी को गर्म पानी से नित्य लेने से काली खांसी ठीक हो जाती है। लौंग। लौंग को आग में भूनकर शहद में मिलाकर चाटने से काली खांसी ठीक हो जाती है। तुलसी। तुलसी के पत्ते और काली मिर्च समान भाग में पीस लें, इसकी मुंह के बराबर गोलियां बना लें। एक गोली 4 बार दें, इससे भी काली खांसी ठीक हो जाती है। गन्ना। कच्ची मूली का रस 1 छटाक गन्ने के रस में मिलाकर दिन में 2 बार पिलाने से काली खांसी में तुरंत लाभ होता है। दोस्तों, अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना न भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी न भूलें, ताकि हम आपको और भी अच्छी जानकारियाँ देते रहें।